So today we are going to understand the implementation of FanVictory using C++ programming. So here I am going to make a use of an array. So we have a predefined set of elements here, so I am going to make a use of them. Here I am going to declare an array of integer type, or let's say I have an array ka naam le liya A. And there are some set of elements which I am giving to this array. Let's say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So these are the elements of my FanVictory nodes. After that, I'm going to make a use of another variable, or this variable ka let's say maine naam le liya n. In this n, what exactly I'm going to do is I'm going to divide the size of. I'm going to make a use of the size of operator. Ye bata apko kya karta hai? It is going to give you the size of your array or any variable. So let's say मैंने यहाँ पर ले लिया साइज ऑफ ए डिवाइड बाय साइज ऑफ ए का जीरो इंडेक्स. सो कैन यू टेल मी कि एन में भी क्या साइज आ जाएगा? साइज ऑफ ए, आई हैव सेवन एलिमेंट्स, तो सेवन इंटू फोर 28. एंड इफ आई डिवाइड 28 विद द साइज ऑफ ए की पावर, लेट्स से ए इंडेक्स जीरो, तो यहाँ पर भी मेरे पास आ जाएगा 4. तो मीन्स आई विल गेट द वैल्यू ऑफ 7. एन में जो मेरे पास वैल्यू आएगी वो क्या आएगी? 7 आएगी. हेयर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ फंक्शन कॉल्ड एज, लेट्स से मैं पहले वेरिएबल बनाया तो पॉइंटेड टाइप का एक मैं वेरिएबल बना रहा हूँ, और उस पॉइंटेड टाइप के वेरिएबल को मैंने नाम दे दिया FanVictory फॉर शॉर्ट फॉर्म. एंड विद इन दिस आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ फंक्शन. लेट्स से मैं फंक्शन को यहाँ पर कॉल कर लेता हूँ, और उस फंक्शन को मैं नाम देता हूँ कंस्ट्रक्ट. This is the name of my function. Now, I'm going to make this function as a parameterized function. तो मैं यहाँ पर इसको दो पैरामीटर पास कर दूँ, एक array type का और एक integer value n. So here I'm going to declare this function first. Return type में जो रख लेता हूँ इस function का, वो मैं integer रख लेता हूँ. The name of my function is construct FanVic. And I'm making it as a parameterized. So let's say मैंने यहाँ पर एक array value pass कर दी, और एक और मैंने value pass कर दी n. So let's in FanVictory we have a node called as a dummy node. Starting में हमारे पास एक node होती है, dummy node. और let's say एक और मैंने पहले इसकी property बताई थी कि अगर मेरे पास यहाँ पर 7 elements हैं, so I'm going to construct a tree 8 n plus 1. तो यहाँ पर मैं वही execute कर लेता हूँ. So I'm going to make a use of here pointer type variable. Let's say FanVictory नाम दे दो, कोई problem नहीं है. And let's say इसको जो मैं size allocate करता हूँ, वो करता हूँ new integer n plus 1. So new is a keyword in your C++ which is going to allocate your memory. अगर आप C में ही program लिखोगे तो then you have to make a use of a malloc. Okay. तो यहाँ पर मैंने इसका size कितना allocate कर दिया, n plus 1. Means 8 is the size of my variable fw. After that, I'm going to make a use of my for loop. Starting में आपको ये जितने भी nodes होते हैं सबको zero के साथ initialize करना होता है at the starting. So here I'm going to make a use of my for loop. मैंने यहाँ पर एक variable लिया i is equal to value initialize करते हुए zero, i less than equal to n. I'm going to increment the value of my for loop. और यहाँ पर मैं सबको initialize करता हूँ with a zero value. So let's see. हर एक index को मैंने इनिशियलाइज करा दिया विद द वैल्यू जीरो. सो लेट्स से यहाँ पर ही मेरा पॉइंटेड टाइप का वेरिएबल है, तो ये फंक्शन को जो कॉल करेगा वो भी पॉइंटेड टाइप का ही होना चाहिए. अब इसके बाद आई एम गोइंग टू क्रिएट माय FanVictory, कंस्ट्रक्ट करेंगे हमारे FanVictory को. वो आपको प्रॉपर्टीज बताएंगे किस तरीके से हम कंस्ट्रक्ट करते हैं. सो आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ दिस for loop again, for integer I is equal to 0, I less than n. Now here, in order to construct a FanVictory, I'm going to call an another function. मैं यहाँ पर एक और function का use करूँगा, और let's use function का नाम मैं देता हूँ update FanVictory.
अब इसमें मैं चार पैरामीटर पास करूंगा, द फर्स्ट पैरामीटर आई एम गोइंग टू पास इज एन एरे, इसके बाद आई एम गोइंग टू पास माई एन वैल्यू विच इज द साइज ऑफ माई नोड्स, और इसके बाद मैं पास करूंगा एक आई वैल्यू एंड देन ए। तो ये ए भी क्या है, एक एरे टाइप का आपका वेरिएबल है। तो ये सारे वेरिएबल्स मैंने इसे पास कर दिया, और ए का जो मैं इंडेक्स पास करूंगा वो करूंगा आयत। अभी ऐसा क्यों बनाया आपको डिक्लेरेशन के साथ की समझ में आ जाएगा। अभी मैंने सिर्फ कॉल किया, नाउ आई एम गोइंग टू डिक्लेयर दिस फंक्शन, सो लेट्स इसको मैं इधर डिक्लेयर कर दूं। द रिटर्न टाइप ऑफ दिस फंक्शन विल बी द वॉइड एंड द नेम ऑफ माई फंक्शन इज अपडेट बैंडविड्थ। इसको मैं पैरामीटराइज फंक्शन बना लेता हूँ, और द फर्स्ट पैरामीटर इज गोइंग टू रिसीव एन एरे टाइप देन इंटीजर एन, इसके बाद भी एक इंटीजर वैल्यू रिसीव करेगा, और इसके बाद जो वैल्यू रिसीव करेगा दैट विल बी द ऑफ एरे टाइप। सो लेट्स सब इस फंक्शन में वी आर गोइंग टू क्रिएट अवर फैनविक ट्री। तो फैनविक ट्री का इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट होता है, विद जीरो। आप जो पहला इंडेक्स लोगे वो जीरो से होगा। तो व्हाट एग्जैक्टली आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू इंक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ माई आई प्लस प्लस। ये मैंने किस लिए किया, बिकॉज फैनविक ट्री इंडेक्स स्टार्ट विद वन। तो यहाँ पर जो आपको आई की वैल्यू मिलेगी वो क्या मिलेगी, अभी जीरो। सो हेयर आई एम गोइंग टू इंक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ आई। यहाँ पर आप इस तरीके से भी ले सकते हैं, आई इज इक्वल टू आई प्लस वन और आई प्लस प्लस, बोथ आर द इक्विवेलेंट। नाउ हेयर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ माई लूप, और जो मैं लूप यूज करूंगा वो करूंगा वाइल लूप, वाइल आई लेस देन इक्वल टू एन। अभी एन में आपके पास साइज क्या एक्चुअली 7 है, ओके। तो लेट्स से यहाँ पे मैंने कंडीशन दे दी वाइल आई लेस देन इक्वल टू एन। सो व्हाट एग्जैक्टली आई एम गोइंग टू डू इज फैनविक ट्री के आयत इंडेक्स पे आई एम गोइंग टू पुट एन एलिमेंट, और वो एलिमेंट मैं किस तरीके से पुट करूंगा, लेट्स से एक मैं वेरिएबल ऊपर डिक्लेयर करता हूँ न्यू करके नाम से। तो यहाँ पर लेट्स से मैंने एक वेरिएबल पास किया न्यू वैल्यू, तो इंस्टेड ऑफ दिस ए आई एम गोइंग टू मेक दिस एज अ न्यू वैल्यू। ये न्यू वैल्यू क्या इंडिकेट करेगा आई विल शो यू। यहाँ पर आपने इसका कौन सा इंडेक्स पास किया, ए का आयत। ए के जीरो इंडेक्स में वी हैव अ वैल्यू कॉल्ड एज वन, एक वन मेरी वैल्यू है, वो वन वैल्यू मेरे को रिसीव होगी एज एन आर्ग्यूमेंट है, और वो वाली वैल्यू मैंने फैनविक ट्री के आयत इंडेक्स पे करा दी पुट। नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज टू वी हैव टू फाइंड इट्स पेरेंट, या लेट्स से इसकी नेक्स्ट नोड हमको फाइंड करनी है। फॉर दैट आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ बाइनरी कन्वर्जन का लेट्स से मैं यहाँ पर यूज करूंगा। तो मैंने एक वेरिएबल लिया आई, एंड हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर। ये कंपाउंड असाइनमेंट आपको होता है किस तरीके से होता है, सो लेट्स से हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर, और यहाँ पर मैं एक एंड ऑपरेशन परफॉर्म कराऊंगा आई एंड माइनस। बट दिस लाइन विल डू, इट विल डिस्प्ले यू, और लेट्स से ये आपको क्या बता देगी इसकी नेक्स्ट नोड कौन सी है, ये नेक्स्ट नोड इसकी कौन सी बनेगी, ये किस तरीके से एग्जीक्यूट करेगा। आई विल शो इट विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल। सपोज आपके पास आयत में एक वैल्यू है 12, ओके। इसका एक एग्जांपल के साथ समझना कि मेरे पास अभी एक 12th एक इंडेक्स है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर गोइंग टू कन्वर्ट दिस 12 इन अ फॉर्मेट ऑफ अ बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। तो 12 की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होती है 1100। तो यहाँ पर ये मैं आपको इस वाले कोड का एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ कि ये आई एंड माइनस आई आपको क्या वैल्यू इंडिकेट करके देगी। सो फर्स्ट अगर लेट्स से आपको कोई माइनस वाली वैल्यू को कन्वर्ट करना हो इन अ डेसिमल, सो यू आर गोइंग टू कन्वर्ट ऑल बिट्स फ्रॉम 0 to 1 एंड 1 to 0। तो यहाँ पर था मेरा 1100, आफ्टर कन्वर्जन आई विल गेट 0011। After that, you have to perform 2's complement on this newly generated bit. इस वाली बिट पर मैंने 2's complement perform किया, then I will get the value 0100. And after that, I'm going to perform an AND operation. So AND operation किस तरीके से perform करूँगा, the value of my 12 and the newly generated value, and will get the parent
4. तो अगर आप इसको ड्रैगन भी करके देखोगे तो यू विल गेट इट्स नेक्स्ट नोड विद दिस वैल्यू. तो ये व्हाइल लूप आपका कब तक एग्जीक्यूट होता रहेगा, ये एलिमेंट्स कब तक पुट कराता रहेगा, जब तक उसका नेक्स्ट नेक्स्ट उसको मिलता रहेगा या जब तक उसकी कंडीशन रहेगी ट्रू. सो लेट मी जस्ट इंसर्ट अ वैल्यू इनटू दिस. सो लेट्स से यहाँ पर एक मैं स्टेटमेंट ले रहा हूँ, आई वॉन्ट टू फाइंड आउट द सम अप टिल 4, कि मतलब 0 टू इंडेक्स से लेके 4 तक का मेरे को आप सम फाइंड आउट करके देखो. सो आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ माई सी आउट स्टेटमेंट स्लैश एंड स्लैश एंड आई एम गोइंग टू फाइंड आउट. लेट्स से डायरेक्ट एग्जीक्यूट कर लेता हूँ मैं गेट सम. यहाँ पर एक मैं फंक्शन का नाम दे रहा हूँ गेट सम, इसका भी हम डिक्लेयर करेंगे एंड विद इन दिस गेट सम आई एम गोइंग टू पास दिस एफ डब्ल्यू एज अ पैरामीटर. और लेट्स से कब तक का मेरे को सम फाइंड आउट करना है, लेट्स से 4th इंडेक्स तक का मेरे को सम फाइंड आउट करना है. And here I'm going to make a use of my end line statement as it. So now I'm going to declare this function getSum. So with after this integer main, let's say here I'm going to declare this function getSum. So I'm going to make a use of this getSum. Or let's say जो इसका return type मैं रख रहा हूँ वो एक integer रख रहा हूँ, integer getSum. So this function is actually a parameterized function which is going to receive two parameter. With the first one is of an array type और इसके बाद एक integer value लेगा, integer इसे I मैंने pass कर दी. In this function I am going to make a use of a variable, एक variable आता है sum जिसको मैं initialize करता हूँ with the value 0. आपने sum of an array वाला program किया हुआ C++ में, ऐसे करते थे sum is equal to sum plus a of i. तो यहाँ पर भी वही मामला, मैं सेम लॉजिक इंप्लीमेंट करूंगा. सो द फैनविक ट्री इंडेक्स स्टार्ट विद अ 1, सो आई एम गोइंग टू इंक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ माय आई प्लस प्लस विद द वैल्यू 1 एंड हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ व्हाइल लूप आई लेस देन 0 एंड हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर फैनविक ट्री ऑफ. अब इसका पेरेंट नोड फाइंड आउट करने के लिए या इसका नेक्स्ट नोड फाइंड आउट करने के लिए हियर आई एम गोइंग टू इंप्लीमेंट अ फॉर्मूला, इट्स आई माइनस इज इक्वल टू आई एंड माइनस. एंड हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ रिटर्न स्टेटमेंट रिटर्न सम. So now let me just execute this program. Click on save. Update FW was not declared in this code. ठीक है, अगर ऐसा error आता है तो कोई problem नहीं है. तो मैंने अभी order of function का change कर दिया, ये सबसे पहले ऊपर था तो मैंने इसे cut करके बस यहाँ पे नीचे put कर दिया. सो एक बार इसको सेव करके एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं. तो इसने जो मेरे को सम दिखाया है वो सम इसने मेरे को दिखाया है 9. सो लेट्स से जो अभी हमने प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया उसका फैनविक ट्री इस तरीके का बना है. सो नाउ व्हाट एग्जैक्टली आई वांट टू डू इज आई वांट टू फाइंड आउट द सम बिटवीन 0 टू 4. अभी आपके फैनविक ट्री की वैल्यू मैंने यहाँ पर इंडिकेट करके दिखाया था, इट इज 0 राइट नाउ. सो वी आर गोइंग टू फाइंड द सम फ्रॉम 0 टू 4. In order to find the sum, you have to start with your next node. तो next node क्या आपके पास 5 है, 5 plus 10, 15. Okay, तो यहाँ पर इसको execute करके देखते हैं program को. Click on save and execute it. Refresh it here. तो यहाँ पर वो प्लस का भी आपको साइन डालना है. सो क्लिक ऑन सेव, इधर मेरा प्लस मिसिंग था. आप इसको एग्जीक्यूट करते हैं. सो विल गेट द वैल्यू 15. मतलब फैनविक ट्री भी हमारा सही एग्जीक्यूट हुआ तभी है 15 वैल्यू आई है. और लेट्स से अगर मैं फाइंड आउट करूँ सम बिटवीन 0 टू 5 तो एक बार आप बता नहीं क्या आएगा 5.
नेक्स्ट पे आप चले जाओगे किस पे 21, तो क्लिक ऑन सेव, लेट मी जस्ट एग्जीक्यूट दिस 21, मतलब हमारा फैन विक्री सही कंस्ट्रक्ट हुआ है। अब लेट से इस पे मैंने एक नई वैल्यू इंसर्ट कराई, लेट से कोई आपके पास एक नई वैल्यू आई या अपडेशन आपने परफॉर्म कराई, सो हाउ वी कैन परफॉर्म दैट पार्ट एज वेल, तो उसको भी चलो एक बार देखते हैं। सो लेट से आई एम गोइंग टू अपडेट अ वैल्यू, और लेट से एक है थर्ड इंडेक्स पे आई एम गोइंग टू अपडेट दैट वैल्यू, दिस इज अ वैल्यू विच आई वॉन्ट टू अपडेट 7। ओके, नाउ हियर आई एम गोइंग टू कॉल अगेन दिस फंक्शन अपडेट फैनविक ट्री। अब आपको यहाँ पर क्या क्या पैरामीटर पास करने पड़ेंगे, लेट से मैंने फैनविक ट्री पास कर दिया, साइज पास कर दिया एंड द न्यू इंडेक्स थर्ड और लेट से द वैल्यू 7, ये वाली वैल्यू मैंने पास कर दी। हियर आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ अ सी आउट स्टेटमेंट, आफ्टर अपडेट। ओके, इसके बाद लेट से मैं सम इसका फाइंड आउट कर लेता हूँ, अगेन आई एम गोइंग टू मेक अ यूज ऑफ सी आउट गेट सम, और लेट से यहाँ पे पास करता हूँ फैनविक ट्री से लेकर फ्लोर तक, तो देखते हैं कि कोई अपडेटेड वैल्यू आएगी कि नहीं। सो क्लिक ऑन सेव, एग्जीक्यूट करते हैं इस प्रोग्राम को, दिस टाइम विल गेट द वैल्यू 22। तो अगर हम फैनविक ट्री में इसको अप्लाई करेंगे तो विल गेट द सेम आउटपुट।